दिल के एक कोने से आवाज़ आती है, दिल के कोने से एक आवाज़ आती है, हमें हर पल उनकी याद आती है। दिल पूछता है बार बार हमसे कि जितना हम याद करते हैं उन्हें, क्या हमारी याद आती है, उन्हें भी हमारी क्या याद आती है। जान से ज़्यादा चाहते हैं आपको, जान से ज़्यादा चाहते हैं आपको, हर खुशी से ज़्यादा मांगते हैं आपको। अगर कोई कहे कि प्यार की हद होती है, तो उस हद से भी ज़्यादा चाहते हैं आपको, चाहते हैं आपको। अमल से भी मांगा, वफ़ा से भी मांगा, अमल से भी मांगा, वफ़ा से भी मांगा, तुझे मैंने तेरी रज़ा से भी मांगा। ना कुछ हो सका तो दुआ से भी मांगा, कसम है खुदा की खुदा से भी मांगा। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो दोस्तों को शेयर करें, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।